पिला माने वेलकम टू माय चैनल प्रज्ञा स्टडी जोन। पिला माने आज आमे षष्ठ श्रेणी यूनिट 3 रो व्हाट एवर थॉट पोएम रो समस्त क्वेश्चन आंसर देखिबा। देखो एठी लिखिछि थिंक ऑफ ए टाइम व्हेन यू वर्कड हार्ड व्हाट डिड यू डू देन। तापर देखो नेक्स्ट लिखिछि हाउ डिड इट हेल्प यू। तापर देखो लिखिछि what made you feel so, also discuss in groups। आंसर लिखना बो I worked very hard in my studies, I got very good results, I was extremely happy। आर अर्थ होची मु मोर पाठ पढ़ारे बहुत कठिन परिश्रम करुची एवं तार भल फल मध्य पाउची सेतिरे मु खुशी मध्य अछि। सुन पिला माने जो माने मो चैनल को नुआ करे आछंती सब्सक्राइब करी बेल आइकन को क्लिक कर नियंतु जहा द्वारा मो समस्त वीडियो आपन पाखरे पहुंच परिबो। सेकंड नंबर देखो वेयर आर दी प्लेसेस यू सी बर्ड्स व्हाट डू यू सी दी बर्ड्स डूइंग। आर अर्थ होच पिला माने तुमे केउ केउ स्थान रे पक्षी मान को थिबार देखिछो एवं से माने कोन करूथिबार देखिछो। आंसर लिखिनबो I see birds in the balcony of my house. I also see them in gardens, parks, on buildings and trees. They are seen flying from one place to another. They pick up worms for food. I like to feed them food grains. आर अर्थ होची मु पक्षी माननकु आम घर बालकनी रे देखे एहा सहित मु बगीचा रे पार्क रे बिल्डिंग उपरे गछ उपरे बसिथिबार देखि थाए एवं से माने सब बेले गोटे स्थान रो अन्य स्थान को उडुथिबार मु देखिछि आउ किछि से माने खाउथिबार मध्य मु देखिछि एवं मते से माननकु खाइबाकू देबाकू बहुत भलो लागे। बुझिलो एपर लिखि नबो। चलो नेक्स्ट देखिबा। देखो पिला माने थर्ड नंबर डू यू वांट टू फ्लाई लाइक ए बर्ड व्हाई। तुम माने पक्षी मानक भरी उड़ीबा को चाहूछ कि एवं काहेकि तार उत्तर लेख। आंसर लिखि नबो यस आई वांट टू फ्लाई लाइक ए बर्ड टू एक्सप्लोर दी वर्ल्ड। आर अर्थ होची हाँ मु पक्षी मानक परी पूरा दुनिया को बुलिकी देखिबा को एवं परीक्षा निरीक्षा करबा को चाहूची। नेक्स्ट देखो 4 नंबर व्हाट डज ए बेबी बर्ड थिंक अबाउट ऑफ इट्स वर्ल्ड। आर अर्थ होची छोट पक्षीटी तार दुनिया विषय रे कौन भाबुथिला। उत्तर लिखि नबा पिला माने ए बेबी बर्ड वुड थिंक दैट इट्स वर्ल्ड इज द नेस्ट। छोट पक्षीटी भाबुथिला जे से ही छोट पक्षी बसाटा ही तार सबुठारु बड़ दुनिया। नेक्स्ट देखो 5 नंबर लिखिछि रीड दी सेंटेंसेस एंड रिप्लेस दी अंडरलाइन्ड वर्ड्स विथ देयर करेक्ट मीनिंग्स। एठी कहिछि जे चलो आमे वाक्य गुडी को सठिक स्थान पाखरो गार टाणिकी जोड़ी नबा। देखो पिला माने एठी सीरियल नंबर लिखिछि एठी सेंटेंसेस लिखिछि माने वाक्य गुडी को एठी देखो मीनिंग्स लिखिछि आर अर्थ होछि अर्थ गुडी को एपटे लिखि नेछि। ए नंबर लिखिछि द कलर ऑफ द फीदर वाज नॉट डार्क बट पेल। बुझलो देखो एठी पेल तळे अंडरलाइन देछि तेणु पिला माने तुमे एहा को लाइट पाख को गार टाणिकी जोड़ी नबो। बुझलो सेकेंड देखिबा। चलो बी नंबर कोन लिखिछि एठी देखो बी नंबर लिखि नेछि द बटरफ्लाई मूव्ड लाइटली एंड क्विकली। देखो पिला माने ता तळे हमरो अंडरलाइन दे देछि ऑन टू द फ्लावर। एठी पिला माने तुमे एहा को गार टाणिकी जोड़ी नबो फ्लटरेड पाख को गार टाणिकी जोड़ी नबो। बुझिलो नेक्स्ट देखो 3 नंबर फाइनली। देखो फाइनली तळे हमरो अंडरलाइन देछि आई फिनिश्ड माय वर्ड पेंटिंग आफ्टर ट्राइंग मेनी टाइम्स। एहा को पिला माने तुमे फाइनली बोल देखिछि तेणु तुमे एठी एट लास्ट पाख को गार टाणिकी जोड़ी नबो। बुझिलो नेक्स्ट देखो डी नंबर। देखो एठी लिखि देछि दी प्रेटी flowers were the prize for the gardeners hard work। एठी पिला माने तुमे हार्ड वर्क तळे हमरो अंडरलाइन दे दिछि तेणु तुमे एहा को लेबर पाख को गार टाणिकी जोड़ी नबो। बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा। देखो पिला माने एठी लिखिछि लेट अस डिस्कस। एक नंबर रे लिखिछि रीड द पोएम अगेन आइडेंटिफाई द मेन आइडिया ऑफ इट्स स्टैंजा। There are 2 extra given
देख पे ये आमको कही कविताटी को भल भाव पढ़ी निह एवं क्यों स्टांजरे क्यों गुड़िक लिखाई ताकू लिखा दुईटी शब्द आमको एक्सट्रा दे देछि दि बर्ड स्टेप्स आउट इनटू दि वर्ल्ड छोट पक्षीटी तार दुनिया मध्य बाहर को आसिला ये पिला स्टांजा 3 रे लिखाई तेणु तुम ये स्टांजा 3 बोली लिखि नब बुझिल। नेक्स्ट देख ये बी नंबर लिखी दि बर्ड लिव्ड हैप्पीली इन ए स्मॉल वर्ल्ड पक्षीटी तार छोटिया दुनिया रे बहुत खुशी रहूला। आंसर टी पे देख ये आम को स्टांजा लिखाई 1 स्टांजा लिखाई तेणु ये 1 बोली लिखि नब। नेक्स्ट देख सी नंबर दि बर्ड बिकम्स ब्लाइंड ड्यू टू दि लिव्स एटी पे देख से कहे जे पत्र जोगु पक्षीटी अंध हो जाइथिला एटा भूल एटा को स्टांजा कहुए ना तेणु ये भूल चिन्ह देदेव। नेक्स्ट देख डी नंबर दि बर्ड फ्लाइज एवे एज एन एडल्ट जेते बेले पक्षीटी बड़ हो गला से बहुत दूर को उड़ीगला। ये पे लाइन टी पे आमर स्टांजा 4 अच्छी तेणु तुम ये लिखिदेव स्टांजा 4 बुझिल। नेक्स्ट देख ई नंबर लिखी दि बर्ड इज अनहैप्पी विथ दि स्ट्रॉ नेस्ट पक्षीटी तार काठी कुटारे बनई बसारे खुशी नथिला। आंसर टी पे भूल कहीं से बहुत खुशी थिला एठी भूल चिन्ह देदेव। नेक्स्ट देख एफ नंबर लिखी दि बर्ड लिव्ड इन ए कजी नेस्ट विथ इट्स मदर पक्षीटी तार माँ सहित बसारे बहुत खुशी रे रहूला। ये पे ठीक हम को स्टांजा ये लिखाई बिट 2 स्टांजा ये लिखाई तेणु ये बिट 2 बोली लिखि नब। नेक्स्ट देखा देख पे 2 नंबर लिखी लुक एट दि पिक्चर्स फ्रॉम ए टू डी एंड राइट दि मैचिंग लाइन फ्रॉम दि पोएम फॉर इच देख पे आमर 4टी पिक्चर दे प्रथम देख गोटे हल्का स्काई कलर गोटे अंडार चित्रटीए देछि तेणु पे लिखि नब राउंड नेस्ट इन सेल बुझिल। नेक्स्ट देख सेकंड पिक्चर रे आमको देखी जे गोटे छोट पक्षी ता माँ सहित डाल गोटे बसारे अच्छी तेणु ये लिखि नब नेक्स्ट लेड बाय मदर बुझिल। नेक्स्ट देख पिक्चर 3 रे आमर गोटे चित्रटी अच्छी जो थे कि पक्षीटी गछर डाल उपरे बसी तेणु ये लिखि नब वर्ल्ड इज मेड ऑफ लीव्स। नेक्स्ट देख 4 नंबर पिक्चर रे पक्षीटी डाल छाड़ी आकाश रे उड़ुछि एठी तेणु लिखि नब फ्ल्यू बियॉन्ड दी ट्री बुझिल। चलो नेक्स्ट देखिबा देख पे ये 3 नंबर लिखी आंसर दी फॉलोइंग विथ ए वर्ड फ्रॉम दी पोएम एंड चेक दी आंसर्स विथ योर पार्टनर पे देख ये ठीक उत्तर गुड़ी को चेक करके लिखा 11 नंबर लिखिला व्हाट वाज द शेप ऑफ द बर्ड्स फर्स्ट हाउस चढ़ेटीर प्रथम घर आकारटी किपरि थिला पिले माने कोपर थिला राउंड थिला तेनो लिखि नब राउंड ROUND राउंड बोली लिखि नब गोल आकार थिला। नेक्स्ट देख एठी बी नंबर लिखिछि देख व्हाट वाज द बर्ड्स सेकेंड नेस्ट मेड ऑफ पक्षीटीर द्वितीय बसाटी क्यों तैयारी होता लिखि नब पिला माने स्ट्रॉ STRAW बुझिल STRAW बोली एठी लिखि नब स्ट्रॉ बुझिल। नेक्स्ट देख एठी सी नंबर लिखिछि व्हाट डिड द बर्ड सी व्हेन इट केम आउट ऑफ इट्स नेक्स्ट पिला माने जेते बेले पक्षीटी तार निज बसारू बाहर को आसिला से ता चारि पाखरे कोन देखबा पाइथिला लिप्स पत्र गुडी को तेणु एठी लिखि नब LEAVES बुझल लिप्स बोली एठी लिखिबो। नेक्स्ट देख डी नंबर व्हाट डिड द बर्ड डू एट द एंड पक्षीटी शेष रे कोन करला आंसर लिखि नब पिला माने FLEGHT
डब्ल्यू बुझिल कहीं पक्षी शेष में उड़ी जाइए तेणु ये आम फ्लू बोली लिखिने बुझिल। चलो नेक्स्ट देखा देख पिला माने ये लिखी लेट अस थिंक एंड रिफ्लेक्ट। 1 नंबर देख लिखी राइट वेदर दी फॉलोइंग सेंटेंसेस आर ट्रू और फॉल्स। यही जो वाक्य गुड़िक सत्य कि मिछ ताहाको लिखा देछि। देख मोर ए नंबर लिखी दि बर्ड चेंज्ड इट्स हाउस 2 टाइम्स। पक्षी तार घर को 2 थर परिवर्तन करछि एटा ठीक हे जिवो तेणु एठी लिखि नब ट्रू बुझिल TRUE एठी ट्रू बोली लिखि नब बुझिल। नेक्स्ट देख पिला माने बी नंबर लिखी जे दी नेबर्स टेल दी बर्ड अबाउट दी वर्ल्ड। आर अर्थ होछि पक्षी कहि जे तार पड़ोशी माने दुनिया कौन जानी थे ये पिला माने भूल हो से माने जानी ही नथिले दुनिया कौन तेणु ये फॉल्स बोली लिखि नब बुझिल। चलो नेक्स्ट देखा देख पिला माने नेक्स्ट 2nd नंबर लिखी रीड द फॉलोइंग लाइन्स फ्रॉम द पोएम एंड आंसर द क्वेश्चंस गिवन बिलो। देख पिला माने कविताटी को भल भाव में पढ़िकी तले जो क्वेश्चन गुड़िक देती तार सठिक उत्तर लिखा देती। एर लिखिला आई थॉट द वर्ल्ड वाज मेड ऑफ स्ट्रॉ एंड नेस्टेड बाय माई मदर। पक्षी कहूँ जे से तार काठीकुड़े तैयारी घर में बहुत खुशी थिला ता माँ सहित बुझिल। से देख आमको बिट 1 पचार हु लिव्ड द नेस्ट along with the baby bird। छोट पक्षी सहित किए सारा जीवन ता बसारे रहुथिला। आंसर लिखि नब पिला माने मदर बर्ड बोली आंसर टी को लिखि नब कहीं ता माँ ही से छोट पक्षी सहित सारा जीवन बसारे रहुथिला। देख पिला माने एठी सेकंड बिट लिखी चूज द राइट ऑप्शन एंड फिल इन द ब्लैंक्स। देख नेक्स्ट लिखिला द बर्ड थॉट द वर्ल्ड वाज मेड ऑफ स्ट्रॉ बिकॉज डेज। एटी पिला माने पचार जे पक्षी भाबुला तार पूरा दुनिया हेउछि सेही कुटारे तैयारी होइथिबा बसाटी कहीं से एपरि भाबुला। आंसर हो ऑप्शन बी कारण इट्स नेस्ट वाज मेड ऑफ स्ट्रॉ कारण तार बसाटी नड़ारे तैयारी होइथिला। नेक्स्ट देख बिट 3 रे पचारछि व्हिच वर्ड टेल्स अस दैट द बेबी बर्ड वाज वार्म एंड कंफर्टेबल। केउ शब्द रे आमको बुझा जाउछि जे पक्षी बहुत कंफर्टेबल फील करुथिला बोली। आंसर लिखि नब नेक्स्ट लेट रे बुझिल। नेक्स्ट देख ये बी नंबर लिखी आई सेड द वर्ल्ड इज मेड ऑफ लीव्स आई हैव बीन वेरी ब्लाइंड। पक्षी कहला जे सारा पृथ्वीटा पत्र रे ही तैयारी बोधे हुए मुझे पूर्वर बहुत अंध थी। देख तापर बिट 1 रे लिखी व्हाई डिड दी बर्ड थिंक दी वर्ल्ड वाज मेड ऑफ लीव्स। पक्षी कहीं भावुला जे पूरा दुनिया पत्र तैयारी होइछि बोली। उत्तर लिखि नब दी बर्ड थॉट दैट दी वर्ल्ड वाज मेड ऑफ लीव्स बिकॉज सी सॉ लीव्स ऑल अराउंड हेयर। आर अर्थ होछि पक्षी भाविला जे समग्र दुनिया पत्र तैयारी कारण से जेते बेले तार बसारू बाहर दुनिया देखा बाहरिला से तार चारिपाखे केवल पत्र गुड़ी ही देखा पाइथिला तेणु से एहीपरि भाबुथिला। देख टू रे पचारछि हाउ मेनी टाइम्स द वर्ड आई इज यूज्ड इन द पोएम। आर अर्थ होछि एही कविता रे केते थर आई वर्ड टी व्यवहृत होइछि। आंसर लिखि नब पिला माने द वर्ड आई यूज्ड इन 9 टाइम्स इन द पोएम। आर अर्थ होछि एही कविता रे 9 थर आई वर्ड टी व्यवहृत होइछि। नेक्स्ट देख बिट 3 रे पचारछि व्हाट डज दिस सेट ऑफ वर्ड्स आई सेड मीन। आई शब्द रो एठी अर्थ कोन बुझौछि। आंसर लिखि नब पिला माने ऑप्शन सी स्पोक को बुझौछि। एठी पिला माने एमिति राउंड कर देबो नहले तो टिक चिन्ह टिए दे देबो। नेक्स्ट देख बिट 4 एठी पचारछि फिल इन द ब्लैंक्स टू कंप्लीट दिस सेंटेंस। तापर देख लिखी द बर्ड फेल्ट दैट इट हैड बीन वेरी ब्लाइंड बिकॉज इट कुड नॉट द लीव्स फ्रॉम। एटी देख डेस डेस बोली लिखी तापर लिखी दी नेक्स्ट। एटी पिला माने तुमे लिखि नब इनसाइड INSIDE
SIDE इनसाइड अर्थ होची पिला माने कोन भितरे बुझिलो एठी इनसाइड बोली लिखि नबो जे बुझि न परछो एठी देखि लिखि नबो नेक्स्ट देखिबो चलो देखो पिला माने एठी 3 नंबर पचारची व्हाई डिड द बेबी बर्ड थिंक दैट इट्स फर्स्ट वर्ल्ड वाज स्मॉल अराउंड एंड ब्लू आर अर्थ होची पक्षीटी काहेकि भाबुथिला जे तार प्रथम पृथ्वीटी छोट गोलाकार एवं नील थिला आंसर लिखि नबो द बेबी बर्ड लिव्ड इनसाइड ए पेल ब्लू एग्स शेल एंड could only see the small shape and size of the shell from inside. This limited view made the bird believe the world was just the egg it lived in. बुझिल पिला माने एतिकी लिखि नबो आर अर्थ होची छोट पक्षीटी एक हालुका नील अंडार खोल भितर रहउथिला एवं भितरु केवल सेही खोलर छोट आकार और गोलाकार रूप को से देखि पारुथिला एही सीमित दृश्य जोगु पक्षीटी विश्वटी केवल से रहउथिबा अंडाटी ही बोली विश्वास करि नैथिला बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने 4 नंबर पचारची where did the bird go when it fluttered from its straw nest आर अर्थ होची पक्षीटी तार नडार बसारु उड़ी बाहरिबा परे कुआडे गला आंसर टी पिला माने लेखि नबो The bird went out to explore the world around it. The bird saw leaves and discovered the surroundings beyond the nest. बुझिल आर अर्थ होची पिला माने पक्षीटी तार चारिपाखर पृथ्वी को अनुसंधान करबा पई बाहर को गला पक्षीटी पत्र गुडी को देखिला एवं बसार बाहर थिबा परिवेश को आविष्कार करला बुझिल चलो नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने 5 नंबर पचारची व्हाट क्वालिटी डिड द बर्ड से इट हैड व्हेन इट फ्ल्यू अवे आर अर्थ होची पक्षीटी जेते बेले उड़ी गला से निजर केउ गुण थिबा कथा कहिथिला उत्तर लिखिबो द बर्ड सेड इट वाज ब्रेव व्हेन इट फ्ल्यू अवे फ्रॉम द नेस्ट इट शोड करेज टू एक्सप्लोर द न्यू बिग वर्ल्ड बियॉन्ड द नेस्ट आर अर्थ होची पक्षीटी बसारु उड़ी जिबा समय रे कहिथिला जे से साहसी अटे बसार बाहर थिबा नुआ बड़ पृथ्वी को अनुसंधान करबा पई से साहस देखाइथिला चलो पिला माने नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने एठी 6 नंबर पचारची हु डू यू थिंक वेयर द बर्ड्स नेबर्स व्हाई डू यू थिंक सो डिस्कस आर अर्थ होची तुमे कोन भाबुछ पक्षीटीर पड़ोशी माने किए थिले तुमे एपरी काहेकि भाबुछ आलोचना कर उत्तरटी पिला माने लिखि नबो द बर्ड्स नेबर्स वेयर अदर बर्ड्स एंड एनिमल्स लिविंग नियर बाय दे शेयर्ड द सेम एनवायरनमेंट लाइक द बर्ड दे आल्सो डिड नॉट फुली अंडरस्टैंड हाउ द वर्ल्ड वाज मेड दे लिव्ड टुगेदर इन द सेम नेचुरल प्लेस आर अर्थटी होछि पिला माने सेही पक्षीर पड़ोशी माने निकटरे रहउथिबा अन्य पक्षी और पशु माने थिले से माने समान परिवेश रे रहउथिले पक्षीटी परि से माने मध्य पृथ्वी किपरि तयारी होइछि ताहा संपूर्ण भाबरे बुझी पारि नथिले से माने समस्ते एक होई प्राकृतिक स्थान रे एकाठी रहउथिले बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा पिला माने एठी लिखिछि लेट अस लर्न 1 नंबर लिखिछि लेट अस राइट सम राइमिंग वर्ड्स वन हैज बीन डन फॉर यू देख पिला माने एठी हमकु राइमिंग वर्ड गुडिको लेखिबा को देछि बा सम उच्चारित शब्द गुडिको हम एठी लेखिबा वर्ड्स फ्रॉम द पोएम केवल कवितार ही बाछिकी लेखिबो बुझिलो स्टांजा 1 रे देछि देखो वेल सेल बुझिलो ए गुडिको सेम सेम सुबुछि सेमिति न्यू राइमिंग वर्ड्स लेखि नबो फेल एहा मध्य से सेम ही सुबा जाउछि स्टांजा 2 रे लेखि नबो अदर तापर लेखि नबो मदर बुझिलो नेक्स्ट देखो न्यू राइमिंग वर्ड लेखि नबो नेदर नेक्स्ट देखो पिला माने स्टांजा 3 रे लेखि नबो फाइंड बोली पिला माने एठी लेखि नबो ता पर देखो नेक्स्ट लेखिबो ब्लाइंड न्यू राइमिंग वर्ड लेखि नबो ए माइंड बुझिलो चलो पिला माने नेक्स्ट देखिबा स्टांजा 4 लेखिबो देखो लेबर्स बोली एठी लेखि नबो नेक्स्ट देखो पिला माने एठी लेखिबो नेबर्स बुझिलो नेक्स्ट देखो एठी लेखिबो फावर्स बुझिलो एठी देखो लिखिछि नाउ कंप्लीट ए न्यू स्टांजा विथ राइमिंग वर्ड्स एट द एंड ऑफ इच लाइन देखो पिला माने एठी इनकम्प्लीट लाइन गुड को हमें कंप्लीट करके लिखि नबा
देखो ये लिखी आई फ्लाई हाई एंड आई फ्लाई लो। नेक्स्ट देखो लिखी बट वन थिंग आई श्योरली के देकी देखो डेस दे देछि तेणु तुम लिखि नब नो KNOW नो। नेक्स्ट देखो पिले लिखी whenever I wish to rest my little nest is the dash देखी देखो लिखी टी तुम्हें लिखि नब बेस्ट BEST बेस्ट बोली पिला माने तुम्हें एठी लिखि नब बुझिलो। चलो नेक्स्ट देखिबा। देखो पिला माने एठी सेकंड नंबर लिखी the poet uses words like pale blue round straw and little to describe the bird's nest. The describing words are known as adjectives. देखो यही कविता रे कवि वर्णना करबा पई लिखिसंती पेल ब्लू राउंड स्ट्रॉ एंड लिटिल बोली लिखिसंती पक्षीर बसा को वर्णना करबा पई ए सब गुडी को होची पिला माने एडजेक्टिव्स। देखो तापर लिखिछि रीड ए फ्यू मोर डिस्क्राइबिंग वर्ड्स। देखो तले केतुरी वर्ड गुडी को देइछि जे गुडी को वर्णना करबा को कहिछि। देखो एठी लिखि देइछि कोन एठी लिखिछि देखो पॉइंटेड ग्रीन थिन ब्राउन स्मॉल वुडन हैंगिंग एंड राउंड बोली लिखिछि। ए सब को नेकी आमे वाक्य गठन करबा बुझिलो। देखो एठी वाक्य गठन करनबा आमे देखो पिला माने एठी लिखिछि नाउ यूज द डिस्क्राइबिंग वर्ड्स गिवन इन द बॉक्स टू क्रिएट 6 सेंटेंसेस बेस्ड ऑन द गिवन पिक्चर। देखो पिला माने एठी हमकु गोटे पिक्चर टी देछि एही पिक्चर को देखि आमे जहाँ जहाँ देखुछंती एठी लिखिबा पई देछि। देखो आमे ए नंबर रे लिखि नबा दिस स्पैरो बिल्ड ए स्मॉल नेस्ट ऑन ए ट्री बुझलो एठी लिखि नब। नेक्स्ट देखो पिला माने बी नंबर रे लिखि नब द मैंगो ट्री इज फुल ऑफ ग्रीन लीव्स बुझलो एटा बी नंबर रे लिखि नब। नेक्स्ट देखो सी नंबर एठी लिखि नब इट इज ए बिग हैंगिंग नेस्ट बुझलो एटा को सी नंबर लिखि नब। नेक्स्ट देखो पिला माने डी नंबर लिखिबो द एंट्रेंस ऑफ द नेस्ट हैज ए राउंड हॉलो शेप बुझलो। तापर देखो ई नंबर लिखि दबो द बर्ड इज फ्लाइंग ओवर द एंट्रेंस एंड हैज ए पॉइंटेड बीक बुझलो। चलो एफ नंबर को लिखि नबा द वुडन रूफ ऑफ द नेस्ट इज ब्राउन इन कलर बुझिलो। चलो नेक्स्ट देखिबा पिला माने देखो पिला माने एठी लिखिछि लेट अस लिसन। नेक्स्ट देखो तळे लिखिछि वी विल लिसन टू ए शॉर्ट पोएम एज यू लिसन फिल इन द मिसिंग वर्ड्स यू कैन लिसन टू द पोएम मोर देन वंस। देखो एठी 96 पेज ट्रांसक्रिप्ट रे जहा किछि लेखा हिछि से गुड को बुझी हमें एठी लिखि नबा बुझिलो। देखो एठी नेक्स्ट लिखिछि आई एम ए पैरोट माय नेम इज पारो बुझलो एठी स्वर नाम होची पैरो। नेक्स्ट देखो माय फीदर्स आर डेस बोल लिखिछि तुम एठी पिला माने लिखि नबो ब्राइट BRIGHT ब्राइट बोली पिला माने एठी लिखि लबो एंड दे ग्लो हला। नेक्स्ट देखो एठी लिखिछि इन द मॉर्निंग आई स्प्रेड माय विंग्स। नेक्स्ट देखो एठी लिखि नबो एठी फ्लाई FLY फ्लाई बोली पिला माने एठी लिखि नबो अराउंड द सी वंडरफुल थिंग्स। नेक्स्ट देखो लिखिछि कम विथ मी थ्रो द स्काइज सो डैश बोली लिखिछि पिला माने तुमे एठी लिखि नबो ब्लू BLUE ब्लू बोली लिखि नबो। नेक्स्ट देखो टू प्लेसेस ओल्ड एंड प्लेसेस न्यू। नेक्स्ट देखो पिला माने एठी लिखिछि एमंग दी डैश बोली लिखिछि एठी तुम माने लिखि नबो ट्रीज TREES ट्रीज बोली एठी लिखि नबो where the bridge is light many news लिखिछि। तापर देखो ST देकी डैश देछि से डैश लिखि नबो स्टोरीज STORIES
ES stories बोली लिखि नब ओ what a sight बुझिलो। तार नेक्स्ट देखिबा देखो एट लिखिछि let us speak with your classmates about which bird you would like to be include the following points। देख एठी हमकू तल लिखिकी देइछि which bird are you तुमे केउ पक्षी हेबाकू चाहिबो आंसर लिखि नब I am peacock बोली लिखि नब PEACOCK पिकॉक बोली लिखि नब कि अन्य कोनोसी पक्षीर नाम मध्य तुमे लिखि पारिबो। नेक्स्ट देखो एठी लिखिछि व्हाट डू यू लुक लाइक I am लिखिकी एठी लिखि नब ब्राइट इन कलर I am a big and small but I have a slender body बोली एठी लिखि नब। नेक्स्ट देखो एठी लिखिछि where do you live I live in देश जगह लिखि नब beautiful green surroundings it is where देश लिखि नब I enjoy the most बुझिलो। तापर देखो नेक्स्ट देखिबा what do you do during the day I देश जगह लिखि नब play with my classmates I also देश से देश लिखि नब dance बोली लिखि नब बुझिलो। चलो नेक्स्ट देखिबा देखो एठी लिखिछि do you have any message for humans I want to tell the humans देश जगह लिखि नब to take care of us बुझलो पिला माने। चलो नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने एठी लिखिछि let us write वन नंबर लिखिछि read how the bird perceived its world देखो तातर लिखिछि my world was small around and light blue at first after that my world was warm and comfortable it was made of straw in this world I could only see leaves whenever I stepped out in the end my world became big it had the sky and the earth as a part of it आर आंसर लिखि नब पिला माने the baby bird first thought my world was made of pale blue shell then straw from its nest and later leaves from the trees it saw finally it realized the world was much bigger than it first believed बुझिलो पिला माने एठी पक्षीटी कहूछि जे से प्रथमे भाबिथिला जे पूरा दुनिया केवल गोटे अंडा खोलपा मध्यरे सीमित किंतु से जेतेबेले अंडा भितरु बाहर को बाहरला से भाबिला जे एही पूरा दुनियाटी नडा काठी कुड़ारे तयारी बोली किंतु जे तापर जेतेबेले से पूरा विश्व को बुलिबा को गला सेतेबेले से देखिला जे पूरा दुनियाटी पत्र द्वारा तयारी बोली किंतु शेषर से अनुताप कला जे एही पूरा पृथ्वीटा से जेपरि भाबिथिला ताठर मध्य आहुरी विशाल बड़ बोली। तापर देखो नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने सेकंड नंबर देछि नाउ डिस्कस विथ योर टीचर एंड क्लासमेट्स हाउ यू थिंक द वर्ल्ड वुड लुक टू द फॉलोइंग निम्नलिखित मानक पृथ्वी किपरि देखा जाउथिबो बोली तुमे भाबुछ ताहा तुम शिक्षक और सहपाठी मानक सहित आलोचना करबाकू कहिछि। देखो एठी ए नंबर हमकु देछि ए बेबी गोटे छोट पिला कौन भाबुछि दुनिया को नेकी तापर देखो बी लिखिछि ए फिश गोटे माछ तार दुनिया विषय कौन भाबुछि चलो लिखिबा प्रथम लिखिबा ए बेबी विषय गोटे छोट पिलाटी कौन भाबुछि से भाबुछि आई लाइक माय फैमिली वेरी मच माय फैमिली इज स्मॉल बट हैप्पी आई लिव विथ माय मदर एंड फादर आई हैव वन ब्रदर एंड वन सिस्टर my father goes to work every day my mother takes care of us we have dinner together every night I love to play games with my siblings तापर नेक्स्ट लिखिबो my family helps me when I am in trouble I feel safe and loved in my family बुझलो सेमे देखो नेक्स्ट देखिबा ए फिश कौन भाबुछि ता दुनिया को नेकी ताहा लिखिबा
देख एठी लिखि नेब ए फिश तापर लिखिब आई एम ए फिश एंड लिव्ड इन वाटर आई हैव फिन्स टू हेल्प मी स्विम आई ब्रेथ थ्रो माय गिल्स आई कैन स्विम वेरी फास्ट आई हैव स्केल्स ऑन माय बॉडी आई लिव इन रिवर्स lakes and oceans I eat small plants and teeny animals I can hide from big fish I am happy living in water एतिकी लिखि नब नेक्स्ट देख पिला माने 3 नंबर लिखिछि नाउ राइट 5 सेंटेंसेस इज फॉर बोथ ए एंड बी इन योर नोटबुक्स You can take help from the example given in 1 number. पिला माने एही कार्यटी पिला माने तुमे निजे ही करबो एहा क्लासरूम एक्टिविटी अटे तेणु एहा तुमे निजे ही करनब क्लास रे नहल तो तुमर टीचर को पचारी बुझी की ए सब लिखि नब बुझिलो एटा क्लासरूम एक्टिविटी अटे नेक्स्ट देखिबा देखो पिला माने एठी लिखिछि लेट अस एक्सप्लोर देखो 1 नंबर लिखिछि द बर्ड्स फर्स्ट होम वाज मेड ऑफ ए सेल लेटर इट्स होम वाज एमंग लीव्स एंड मेड ऑफ स्ट्रॉ देखो तापर हमको पचारछि नेक्स्ट देखो पचारछि लुक एट योर होम केयरफुली एंड मेक ए लिस्ट ऑफ ऑल द मटेरियल्स इट इज मेड ऑफ एठारे कहिछि तुम घरटी को भल भाव देख एवं घर तैयारी हेबारे केउ केउ सामग्री गुड़िक व्यवहृत होइछि से गुड़िक लिस्ट बनै के लिखिबो कहिछि आंसर लिखिबो माय होम इज मेड ऑफ स्टोन वुड सीमेंट आयरन एंड ब्रिक्स आम घरटी पत्थर काठ सीमेंट लुहा आउ इटा को नहीं तैयारी होइछि नेक्स्ट देख व्हाई डू यू थिंक आवर होम्स आर नॉट मेड ऑफ स्ट्रॉ तुमे काहेकि भाबुछ जे आम घर गुड़िक नड़ा कुटा पाଳରେ तैयारी होई नाही बोली उत्तर लिखि नब इट कैन नॉट बी मेड विथ स्ट्रॉ बिकॉज इट विल नॉट बी ए स्ट्रॉन्ग हाउस फॉर यूज टू लिव इन इट विल बी ए वीक स्ट्रक्चर इट विल गेट वेट इन रेन आर अर्थ होछि एहा नड़ारे तैयारी होई परिबो नाही कारण एहा आम पई रहबा निमंते एक मजबूत घर हेबो नाही एहा एक दुर्बल गठन अटे वर्षारे एहा ओदा हो जिवो बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा इफ यू हैड टू ओन ए होम ऑफ आवर चॉइस व्हाट वुड इट लुक लाइक एंड व्हाट मटेरियल्स वुड यू लाइक टू यूज आर अर्थ होछि पिला माने जदि तुम पसंद अनुसार एक घर तैयारी करिवार सुजोग मिले तेबे एहा किपरि देखा जिवो एवं तुमे केउ सामग्री व्यवहार करबा को चाहिबो उत्तर लिखि नबो ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ ए हाउस पीपल यूज स्टोन ब्रिक्स आयरन वुड सीमेंट एटसेट्रा बुझिलो आर अर्थ होछि पिला माने जदि मु केबे घर निर्माण करिबी ताहाले सेथिरे पत्थर इटा लुहा काठ सीमेंट इत्यादि व्यवहार करिबी बुझिलो चलो नेक्स्ट देखिबा देखो एठी लिखिछि हाउ इज ए होम डिफरेंट फ्रॉम ए हाउस डिस्कस विथ योर क्लासमेट्स एंड टीचर्स एठी कहिछि एक होम बा एक हाउस ठारू किपरि भिन्न तुम सहपाठी और शिक्षकों सहित आलोचना कर उत्तरटी लिखि नब ए होम इज ए प्लेस व्हेयर वी लिव कंफर्टेबली with our dear ones a house is made of bricks or stones it is only a shelter आर अर्थ होछि होम हेउछि एपरि एक स्थान जेउठारे आमे हमर प्रियजन मानक सहित आराम रे रहू हाउस हेउछि एक स्थान जोंडे की इटा किंबा पत्थर रे तयारी होइथाय एहा केवल एक आश्रय स्थल अटे नेक्स्ट देखिबा चला देखो पिले एठी लिखिछि लुक एट दी लिस्ट ऑफ सम वर्कर्स हु बिल्ड्स हाउसेस फाइंड आउट दी वर्क दे डू एंड राइट एज शोन in the example you can think of other workers and add them to चलो पिला माने किए केउ काम करूछि से गुड के आमे लिखि नबा बुझिलो देखो पिला माने एठी लिखिछि वर्कर्स माने श्रमिक माने एठी देखो लिखिछि देयर वर्क्स से मानकर काम
एटी देख लिखी एग्जाम्पल लिखी मासन मासन अर्थ हूँ राजमिस्त्री जे कि कौन करती लेस ब्रिक्स एंड स्टोन्स आर अर्थ हूँ पथर और इटारे से माने घर बा मंदिर गुड़िक तैयारी करती। नेक्स्ट देख ये लिखी पेंटर से कौन करती पेंट्स वाल्स बोली लिखिब कांथ गुड़ी को कलर करती। नेक्स्ट देख ये लिखी इलेक्ट्रिशियन बा विद्युत मिस्त्री जो माने कि कौन करती इलेक्ट्रिकल कनेक्शन करिथांती विद्युत संजोग करती बुझल। नेक्स्ट देख 3 नंबर प्लम्बर प्लम्बर जो माने कि आमर पाइप गुड़िक ठीक करथांती से माने कौन करती लिखि नब फिक्स टैप्स एंड वाटर पाइप्स से माने पानी पाइप रो टैप गुड़ी को फिक्स करथांती। नेक्स्ट देख ये लिखी कार्पेंटर कार्पेंटर अर्थ हूँ पिला माने बढ़ई जो माने कि करती मेक्स फर्निचर एंड टेबल्स सोफा और टेबल गुड़ी को निर्माण करती। नेक्स्ट देख 5 नंबर पचार आर्किटेक्ट आर्किटेक्टर अर्थ हूँ स्थापत्य बा स्थापन जो मैंने करती से माने कौन करती मेक्स प्लान्स ऑफ हाउस किपरि घरटी तैयारी हेब से विषय प्लान बा योजना बनाती। नेक्स्ट देख 6 नंबर ब्लैंक देती तुम्हें ये लिखि नब पोटर POTTER पोटर अर्थ हूँ पिला माने कुंभार जो माने कि कौन करती मेक्स पॉट्स से माने पात्र सबू तैयारी करती बुझल। नेक्स्ट देख 7 नंबर लिखि नब पिला माने कुक बोली लिखिब COOK कुक अर्थ हूँ पिला माने रोसैया रोसैया माने कौन करती खाद्य प्रस्तुत करथांती तेणु एठी लिखि नब कुक्स फूड्स बोली एठी लिखि नब। शुण पिला माने एठी तुमर व्हाट ए बर्ड थॉट पोएम रो समस्त क्वेश्चन आंसर गुड़िक शेष हो जाइछि। वीडियोटी किपर लगिला मते कमेंट करी जणाइ नेबे जदि भल लागिछि त लाइक कर नेबे आपण समस्त सांगमन पाखकू शेयर कर नेबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन डी क्लिक कर नेबे। थैंक यू फॉर वाचिंग पिला माने।